आप सब देखिए, अभी हम लोग आए हैं 3x500 का केबल का टर्मिनेशन करने के लिए। 13.8 kV का है ये। आर्मियो है। दो साइड में टर्मिनेशन ओके, एक साइड का बैलेंस है। तो आज हम लोग टर्मिनेशन कर रहे हैं। आप लोग वीडियो में बने रहें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो दिखाऊंगा। और जो लोग नए हैं प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तब तक के लिए वीडियो में बने रहें, मैं आपको और आगे का वीडियो दिखा रहा हूँ। देखें मेरे भाई, ये अभी इसका राइकन से हिट किया जा रहा है सेमी कंडक्टिंग निकालने के बाद। नसीब है जो ये ब्रांच में काम सीख गए। मैं दमाग में आदमी को छूने नहीं देते, उधर आने के लिए देते हैं। इधर आने से बात से बस दुलाल भाई बोल दिया। देखिए मेरे भाई, जैसे कि मैंने आपको बोला स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे वीडियो। तो देखिए अभी इसका लक्स लगा करके इसको हैंड प्रेस लगाया जा रहा है, पंच मारा जा रहा है। फिर और पूरा कंप्लीट होकर के मैं आपको और आगे का वीडियो दिखा रहा हूँ। है ना? हाँ, दो हो जाएगा इंशाल्लाह। वो बात नहीं दादू यार, ऐसे उठा के लेके जाएगा क्या फायदा। क्या छोटा हो गया है ना? कहाँ है, चला गया भाई। ये उसमें लाख होगा, लाख दे दीजिए। ये खुलेगा तो बोले फिल्म नहीं लगा है। हाँ, कलर उधर ही चेंज करेगा, जॉइंट में इधर उधर कर लेगा, वो सही रहेगा। इधर मुश्किल है भाई।